Hello everyone, welcome back to the channel. This is Hasna Khan and hope you all are doing well. Yes, now today we are going to start the chapter 1 of your book Beehive. The chapter 1 is The Fun They Had. Before we start the chapter, make sure that you are subscribed to the channel, and if you hadn't subscribed, subscribe it now. And also you can share this video with your friends and do like this video. Now before you read, let's see what they're saying. The story we shall read is set in the future, when books and school as we know now them will perhaps not exist. How will children study them? The diagram below may give you some ideas. Now with this chapter you are exactly going to relate. ये आपकी करंट सिचुएशन से भी बहुत ज़्यादा रिलेट करता है. इसमें कहा गया है, बट अभी मैं समझती हूँ ये फ्यूचर नहीं प्रेजेंट बन चुका है, कि ये जो स्टोरी है ये फ्यूचर के लिए लिखी गई थी. जिसने भी लिखी थी कि फ्यूचर में क्या होगा जब बुक्स नहीं होंगी, जब स्कूल्स बच्चे नहीं जाएंगे फिज़िकली, तो कैसे मतलब सब चीज़ें एग्जिस्ट करेंगी. हाँ, तब चिल्ड्रन कैसे पढ़ाई करेंगे अपनी. तो ये जो डायग्राम दिया है कुछ दिया है सोच समझ करके, और आई थिंक आज की सिचुएशन जो हमारी है बहुत रिलेट करती है, बिकॉज यू आर नॉट कमिंग टू स्कूल. और बुक्स जैसे कि कई बार होता है आप लोग ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं तो बुक्स नहीं होती हैं. तो आराम से इसको देखिए कि एक बच्चा है वो बैठा हुआ है और पढ़ाई कर रहा है अपनी कंप्यूटर से, लर्निंग थ्रू कंप्यूटर्स. वर्चुअल क्लासरूम जो कि अभी होते हैं हमारे गूगल मीट एंड जूम पर. नाउ रोबोटिक टीचर, दैट आई कांट से, बट इट हैपन्स इन द फ्यूचर. मूविंग ई टेक्स्ट कैसे मूव कर रहा है, टेक्स्ट मैसेजेस, राइट. Now, in pairs, discuss 3 things that you like best about your school and 3 things about your school that you would like to change. Write them down. You can do this activity in your copy, and this is very, like, what to say, productive. Have you ever read words on a television or computer screen? Can you imagine a time when all books will be on computer and there will be no books printed on paper? Would you like such books better? तो क्या आपको पसंद आएगा कोई बुक जो है मैनुअली आपके पास नहीं होगी, फिजिकली नहीं होगी. सारी बुक्स जो है वो सिर्फ कंप्यूटर पे या नेट पे ही प्रेजेंट होंगी, कोई भी प्रिंटेड पेपर नहीं होगा. तो आपको क्या वो बुक्स पसंद आएंगी, बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में. नाउ who is Margie? Margie even wrote about it that night in her diary. On the page had it 17th May 2157. She wrote, "Today Tommy found a real book." तो ये जो डायरी है ये फ्यूचर के लिए लिखी गई है. पेज पे क्या लिखा है, 17 मई 2157. ओके, नाउ तो क्या लिखा है मार्जी ने रात में अपनी बुक में. It was a very old book. Margie's grandfather once said that when he was a little boy, his grandfather told him that there was a time when all stories were printed on paper. तो ये बुक जो है ये मार्जी के ग्रैंडफादर की है, और ग्रैंडफादर बता रहे हैं कि उनके ग्रैंडफादर ने उनसे कहा था कि एक टाइम ऐसा आएगा जब सारी स्टोरीज जो हैं मतलब जो थी वो प्रिंटेड पेपर पर थी. कि एक टाइम था when all stories were printed on paper, तो पेपर में प्रिंट होकर स्टोरीज आती थी. They turned the pages which were yellow. पेजेस को टर्न करा जाता था जो कभी कभी येलो जाते थे, and crinkly, मतलब छूने में थोड़ी खड़ी खड़ी की आवाज़ आती थी. And it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen. और जो words थे वो बिल्कुल बुक्स पे एक जगह लिखे रहते थे, बिल्कुल ना हिलते थे ना डुलते थे, जैसे कि अभी आप देखते हो स्क्रीन के ऊपर जो फ्लोट करते हैं, मूव करते हैं जो वर्ड्स होते हैं, यू नो. And then when they turned back to the page before, it had the same words on it that it had when they read it first time. और जब वो पेज को टर्न करते हैं बुक का, तो वो अभी भी वही चीज़ें लिखी हैं जो उन्होंने पहले जब बुक का पेज टर्न करा था, पहले जब बुक पढ़ी थी, तो जो वर्ड्स तब लिखे थे आज भी वही वर्ड्स जो लिखे हुए हैं. बिकॉज बुक्स में आपको पता है ना कि चीज़ें जो हैं वो भी फिक्स रहती है, वो चेंज तो होता नहीं है. तो वही चीज़ें बता रहे हैं. ओके जी. सैड टॉमी, व्हाट अ वेस्ट, मतलब क्या वेस्टेज है ये. When you are through with the book, you just throw it away. जब आप बुक पढ़ लेते हो तो आप उसको फेंक देते हो. I guess our television screen must have had a million books on it and it's good for plenty more. हमारे टेलीविजन के अंदर millions of books हैं और उसके अंदर और भी आ सकती हैं. I wouldn't throw it away, और हम उसको फेंकते नहीं हैं. यानी कहने का मतलब ये है कि जब पेपर पे प्रिंट होती थी तो पेपर वेस्ट होता था. Same with mine, said Margie. Margie का यही मेरे साथ था. She has 11 and hadn't seen as many telebooks as Tommy had. He has 13. ओके, मार्जिन का मेरे साथ भी ये भाई मैं जो हूँ 11 की हूँ और मैंने इतनी टेली बुक्स नहीं देखी हैं जितनी टॉमी ने देखी हैं, और टॉमी 13 का है. शी सैड, वेयर डिड यू फाइंड इट, कहाँ मिली तुम्हें. इन माई हाउस, अपने घर में. ही पॉइंटेड विदाउट लुकिंग बिकॉज ही वॉज बिजी रीडिंग इन दी एटिक. व्हाट इज अबाउट, व्हाट इज एटिक.
अ स्पेस जस्ट बिलो द रूफ यूज्ड एज अ स्टोर रूम। तो ठीक है, उसने कहा कि मुझे अभी मिली है मेरे घर में, क्योंकि वो उसको कहाँ बैठ के पढ़ रही है, अपने एक स्टोर रूम में बैठ के पढ़ रही है, शायद वहीं रखी होगी, पुरानी सी बुक है वो। एक इसके बारे में, व्हाट इज़ इट अबाउट, बुक में क्या लिखा है, तो शी से स्कूल के बारे में। मार्ची वॉज स्कॉर्नफुल। व्हाट इज स्कॉर्नफुल? कंटेम्प्चुअस, शोइंग यू थिंक समथिंग इज वर्थलेस, मतलब कोई चीज़ जिसकी कोई वैल्यू नहीं हो वो चीज़ दिखाना, ठीक है। स्कूल मतलब बिकॉज दे डोंट यूज टू गो टू स्कूल, वो सारा स्कूल घर में ही पढ़ाई करते, तो वो नहीं जानते कि स्कूल क्या होता है, स्कूल में जाकर के क्या चीज़ें होती थी, कैसे लाइफ स्टूडेंट्स अपनी बिताते थे वहाँ पे। व्हाट्स देयर टू राइट अबाउट स्कूल? आई हेट स्कूल। नाउ ही सेइंग कि स्कूल के बारे में लिखने की क्या ज़रूरत है, मुझे तो स्कूल से बिल्कुल नफरत है। मार्जी ऑलवेज हेटेड स्कूल बट नाउ शी हेटेड इट मोर देन एवर। वो हमेशा से स्कूल को हेट करता था बट अभी वो ज़्यादा ही हेट करता है। द मैकेनिकल टीचर हैड बीन गिवन हर टेस्ट after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. Now क्यों हेट करते हैं मार्जी स्कूल को? क्योंकि जो उसकी मैकेनिकल टीचर है वो उसको रोज़ टेस्ट दे देती है ज्योग्राफी में, और रोज़ बेकार टेस्ट देता है बिकॉज वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है। और जो उसकी मम्मी है वो उसका मतलब हैंड शेक करके बोलती हैं कि काउंटी इंस्पेक्टर आएगा, वो चेक करेगा कि तुमको क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि आगे यही होने वाला है, आगे घर से पढ़ाई हुआ करेगी, बच्चे स्कूल नहीं जाया करेंगे, तो एक काउंटी इंस्पेक्टर सम टाइप जो है उसको अपॉइंट करा जाएगा और वो घर घर जाके आई डोंट नो, या फिर आप कह सकते हैं ऑनलाइन ही लोग बच्चों की जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट करेंगे। लेट्स सी हु इज काउंटी इंस्पेक्टर फर्दर इन द स्टोरी। ही वॉज अ राउंड लिटिल मैन विद अ रेड फेस। वो एक छोटा सा मतलब मैन है, उसका फेस रेड है, एंड अ होल बॉक्स ऑफ टूल्स विद डायल्स एंड वायर्स, और उसके पास एक बड़ा सा बॉक्स है टूल्स का जिसके अंदर डायल्स हैं यानी बटन्स, मे बी यू कैन से दैट, और वायर्स हैं ढेर सारे। ही स्माइल एट मार्जी एंड गिव हर एन एप्पल। वो स्माइल करता है मार्जी को देख के, उसको एप्पल देता है। देन टुक द टीचर अपार्ट। टीचर को साइड मिल जाता है। मार्जी हैड होप्ड ही वुडंट नो हाउ टू पुट इट टुगेदर अगेन। मार्जिन सोच रहे हैं कि उसको नहीं पता है कैसे सब चीज़ें अरेंज करनी है, बट ही न्यू हाउ ऑल राइट एंड आफ्टर एन आवर और सो सब चीज़ें कैसे ठीक होंगी। देयर इट वॉज अगेन large and black and ugly with a big screen on which all the lesson was shown and the question were asked। ठीक है, तो वापस से वो ब्लैक सी अगली सी स्क्रीन पे आ जाएगा, सारे लेसन्स दिखने लगेंगे, सारे क्वेश्चंस अगेन पूछे जाने लगेंगे। दैट वॉजंट सो बैड, वो बहुत बेकार है। द पार्ट मार्जी हेटेड, और इसी पार्ट को मार्जी जो है वो हेट करता है। मोस्ट वॉज द स्लॉट वेयर शी हैड टू पुट होमवर्क, और एक स्लॉट था जहाँ पे उसको अपना होमवर्क पुट करना होता था एंड टेस्ट पेपर्स डालने होते थे। शी ऑलवेज हैड टू राइट दैम आउट इन अ पंच कोड, और पंच कोड में लिखने होते थे। दे मेड हर लर्न व्हेन शी वॉज 6 years old, और वो पंच कोड उसने कब सीखे थे? जब वो 6 years old थी। एंड द मैकेनिकल टीचर कैलकुलेटेड द मार्क्स इन नो टाइम, और मैकेनिकल टीचर्स विद इन नो टाइम मार्क्स जो है वो कैलकुलेट कर लेते थे। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head, और इंस्पेक्टर जो है वो स्माइल करा उसने जब सब चीज़ें मतलब सॉर्ट आउट कर दी, फिक्स कर दी, और मार्जी के हेड पे पैट करा। He said to her mother, "It's not the little girl's fault." की छोटी सी बच्ची कोई गलती नहीं है मिसेस जोन्स। I think the geography sector was geared a little too quick. बहुत तेज़ी से आ रहा है, जो ज्योग्राफी चैप्टर है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, तो ये समझ नहीं पा रहा होगा। दोज थिंग्स हैपन समटाइम्स, कभी कभी हो जाता है ऐसा। आई हैव स्लोड इट अप, मैंने भी इसको स्लो कर दिया है टू एन एवरेज 10 years old लेवल। एक 10 years के बच्चे के लेवल के अकॉर्डिंग इसको स्लो कर दिया है। एक्चुअली द ओवरऑल पैटर्न ऑफ हर प्रोग्रेस इज क्वाइट सेटिस्फैक्ट्री, जो इसकी प्रोग्रेस है वो क्वाइट सेटिस्फैक्ट्री है। एंड ही पैटेड मार्जी सेट अगेन उन्होंने मार्जी के हेड पे पैट करा। Now Margie was disappointed. She had been hoping they would take the teacher away altogether, क्योंकि वही सोच रही थी इस टीचर को ले ही जाए यहाँ से। They had once taken Tommy's teacher away from nearly a month. एक बार ऐसा हुआ था कि टॉमी की टीचर को 1 महीने के लिए ले जाया गया था, बिकॉज हिस्ट्री सेक्टर हैड ब्लैंक्ड आउट कम्प्लीटली, क्योंकि हिस्ट्री का जो सेक्टर तो बिल्कुल खत्म हो गया था, तो उसको 1 महीने हिस्ट्री पढ़नी नहीं पड़ी थी। तो वो सोच रही थी शायद कुछ ऐसा भी उसके साथ होगा मैकेनिकल टीचर को लेकर के। सो शी सेड टू टॉमी, व्हाई वुड एनीवन राइट अबाउट स्कूल? कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा? ओके ना, कम बैक टू दैट बुक जो उनको मिली है, जो पढ़ रहे हैं। ओके, तो टॉमी लुक्ड एट हर विद हर वेरी सुपीरियर आइज। टॉमी इसको बहुत मतलब ऐसे को देखता है, बिकॉज इट्स नॉट आवर काइंड ऑफ स्कूल। क्यों, हमारी तरह का स्कूल नहीं था तब, स्कूल इतना बुरा नहीं था पहले टाइम में। अभी ये लोग अपने स्कूल से हेट कर रहे हैं, बट जो स्कूल के बारे में उस प्रिंटेड बुक में लिखा था वो स्कूल ऐसा नहीं था। स्टूपिड, दिस इज द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल दैट दे हैड हंड्रेड्स एंड हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स एगो। ये पुराने ज़माने का स्कूल है जो आज से 100 साल पहले हुआ करता था। ही एडेड loftily pronouncing the word carefully centuries ago।
तो फिर बाद में वो इस चीज़ को प्रेशराइज करता है कि ईयर्स भी नहीं, सेंचुरीज एगो मार्जी वॉज हर्ट। वेल आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ स्कूल दे हैड ऑल दैट टाइम एगो, कि मुझे नहीं पता भाई उस टाइम कैसा स्कूल होता था। शी रीड द बुक ओवर हिज शोल्डर फॉर अ व्हाइल देन सेड एनीवे दे हैड अ टीचर। और थोड़ी देर पढ़ के उसने कहा नहीं, वहाँ पे भी टीचर हुआ करते थे, टीचर मतलब तभी भी थे। दे हैड अ टीचर, इट वॉज अ मैन, और वो एक मैन हुआ करता था टीचर, ना कि कोई ये ऐसे कंप्यूटराइज टीचर्स नहीं हुआ करते थे। तो दे आर डिस्कसिंग अबाउट इट। ओके, नाउ आई थिंक आपको इंटरेस्ट आ रहा होगा इस स्टोरी में, आगे पढ़ेंगे बट नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। आज के लिए विल कीप द सेशन टिल हेयर ओनली। चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है स्टूडेंट्स तो सब्सक्राइब कर दीजिए आप, और वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, और कोई भी क्वेश्चन है यू कैन आस्क फ्रीली इन द कमेंट बॉक्स। एंड यस, विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।